Hello dear kids, now today we will learn about sound in the middle of word. Yes student, write A in each middle square. Look the square. देखो प्यारे बच्चों, आपको यहाँ पे स्क्वायर दिख रहा है. यस, बिल्कुल सही, यही स्क्वायर की बात कर रहे हैं हम, जहाँ पर ये C है कॉलम में, B है, T है, G है. हमें क्या करना है, इस स्क्वायर में A लगाना है. अब A लगाने के बाद इसमें से कौन सा वर्ड बनता है यह आपको बताना है. जैसे CAT क्या बनेगा बच्चों, ये CAT कैट. BAG bag. Very good. Now next is, look student, next square is JFMT. अब F और T के बिटवीन क्या लगाना है हमको, A लगाना है. FAT fat. JAM jam. Okay student, now look the next question. Write E, I, O and U in the proper boxes. प्यारे बच्चों, आपको मालूम है ये E, I, O और U क्या है? Yes, correct, ये है vowels. तो चलिए, अब क्या करना है, स्क्वायर दिया हुआ है, आपको ये बताना है कि इस स्क्वायर में कौन सा वॉवेल लगेगा, यानी ई लगेगा, आई लगाएगा या ओ लगेगा या यू लगेगा. जैसे T-N, P-N. अगर हमने यहाँ पर प्यारे बच्चों आई लगाए, TIN टिन, PIN पिन. उसी तरह अगर हमने इसे ई लगाए, TEN टेन, PEN पेन हो जाएगा. ओके, लुक द नेक्स्ट स्क्वायर बॉक्स. यहाँ पर देखिए FBNN. अब यहाँ पर हमें क्या लगाना है ये देखेंगे हम. हमारे पास ऑप्शन में है EIO और U, तो हम यहाँ पर लगाएंगे U. BUN बन, FUN फन. उसी तरह से प्यारे बच्चों यहाँ पर अब नेक्स्ट स्क्वायर जो है B-W, तो आप और हम जानते हैं अब यहाँ कौन सा अल्फ़ाबेट लगेगा. यस, यहाँ पर लगेगा COW काउ और BOY बॉय. कॉपी द अबव वर्ड्स इन योर वर्ड फाइल. जी हाँ बच्चों, आपको ये वर्ड्स आपके वर्ड फाइल में यानी नोटबुक में कॉपी करने हैं. अब हम नीचे देखते हैं, रेड द वर्ड्स एंड जॉइन ईच वन टू इट्स स्टार्टिंग साउंड, यानी स्टार्ट का जिसका साउंड से निकलता है उसे हमें क्या करना है प्यारे बच्चों, जॉइन करना है. जैसे यहाँ पर वॉज, वैन. उसी तरह से हाउस का आएगा हैट, डक का आएगा डॉल, एल का आएगा रिंग, ट्री का आएगा टैप.